वेलकम टू सजीर बाइक गुरु में आप सभी का स्वागत है। गाइस आज का जो वीडियो का टॉपिक है, जैसे कि मेरे पास आप लोग देख रहे हैं रॉयल एनफील्ड बाइक आया है और इस बाइक का कुछ काम किया था लेकिन वीडियो शूट नहीं कर पाया था, तो कुछ आप लोगों को पॉइंट दिखा देता हूँ। इस बाइक का हमने काम किया है, पिस्टन नया लगाया है और भाल्व नया डाला है। और डालने के बाद जैसे कि बाइक को हम लोग जब फीडिंग करने के बाद स्टार्ट कर रहा था तो बाइक में कंप्रेसर हम लोग का नहीं आ रहा था और बाइक 2 घंटे से हम स्टार्ट कर रहे थे तो स्टार्ट हरगिज़ हर हाल में नहीं हो रहा था। तो मैंने दोबारा हेड ओपन किया और पूरा चेकअप किया, रिंग टूट गया है क्या, हेड के अंदर कचरा है क्या, सब कुछ ठीक है, हेड पैकिंग भी ठीक था, कंप्रेसर नहीं आ रहा था। तो फिर मैंने देखा आरएस कवर हमने ओपन किया। आरएस कवर ओपन करने के बाद हम यहाँ इसका जो हम लोगों का जो टाइमिंग होता है कैमशैफ्ट की, जो हाइड्रोलिक की, ये दोनों पिनियम के माध्यम से हम लोग जैसे कि टाइमिंग को एडजस्ट करें। बट मैंने यहाँ पोजीशन दिखाया, पोजीशन नहीं मिल रहा है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका पोजीशन हम लोग को कैसे रखना है। गाइस ये जो मैग्नेट का लॉक है, अगर सीधा कर दे तो पिस्टन टॉप में चल जाता है। फिलहाल अभी बाइक का जो पिस्टन है टॉप पर है और यहाँ जो पॉइंट दिखाई दे रहा है, देखिए यहाँ 2 पॉइंट है और यहाँ 1 पॉइंट है और यहाँ 1 पॉइंट है। तो इसको रखना है इसी की बीचा बीच में जिसमें कि पिस्टन टॉप में हो। अब यहाँ का पिनियम तो ठीक है और ये जो पुरानी है, ये जो पिनियम है, इसका टाइमिंग हम लोग का इसका साथ एडजस्ट करना है, लेकिन यहाँ एडजस्ट नहीं हो रहा है। तो इसके लिए बाइक में कंप्रेसर भी नहीं आ रहा था और बाइक स्टार्ट भी नहीं हो रहा। तो मैं आपको बताता हूँ कैसे एडजस्ट करें। तो गाइस देखिए, इस पिनियम को हम लोग जैसे कि यहाँ थोड़ा डाउन करेंगे, अभी भी रॉन्ग है, 1 घंटा और भी हम लोग को नीचे करना पड़ेगा। बस टाइमिंग हम लोग का 100% बराबर हो चुकी है, ये वाला और ये वाला पॉइंट। और ये जो डीकम्प्रेसर है, डीकम्प्रेसर का अगर स्प्रिंग भी ख़राब हो जाता है तो भी ऐसा होता है। तो स्प्रिंग अगर ख़राब हो जाए तो कैसे आप लोग पता चलेगा, इस तरह से आप लोग जैसे कि मारे और छोड़े ऑटोमेटिक आ जाएगा। अगर ये नहीं खेल रहा है तो आप लोग का डीकम्प्रेसर का जो स्प्रिंग है वो ख़राब हो चुकी है, टूट चुकी है। तो फिलहाल इस बाइक का सही है और स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए, तो फ्रेंड्स प्रॉब्लम था यहाँ का और आप लोगों को फोल्ड दिखा दिया। जब भी आप लोग आरएस कवर खोले और ये पिनियम खोले तो यहाँ का जो टाइमिंग है, टाइमिंग आप लोगों को सही से दिखाना है और सही से जैसे कि मिलाना है और सही से फिटिंग करना है, तभी बाइक का स्टार्ट होगा और कंप्रेसर आएगा। तो चलिए यहाँ से हम वीडियो समाप्त करते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो के लिए आप लोग इंतजार कीजिए। थैंक यू वेरी मच, ऑल द बेस्ट।